है ना पगला हो जाता है ये कमीना। आजा यहीं पे पगला होता है ये। अब बैठ गया गाइस शांति से। ये मां ये बेटी ये ले ये पूरा पगला गया है। घर में आ गया गाइस। सनी क्या कर रहा है इधर? बहुत मार खाएगा बेटा। आ जल्दी आ ऊपर आ ये जल्दी ये बटन ना चलते हाँ बंदरा